गाइस ये है स्प्लेंडर, इसमें लगा है अक्रापोविड एग्जॉस्ट। क्या ही गजब लुक आ रहा है। आपको इसका साउंड सुनाते हैं। तो गाइस ऐसे ही बाइक मॉडिफिकेशन वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब कीजिए। आप वीडियो देखते चले जाते हैं लेकिन सब्सक्राइब नहीं करते हैं। सब्सक्राइब कीजिए।